जागा जागा लिख जाओके बंधन साइंसी बंधन करा बाबांसी बंधन हनुमने बाबा साई धाव बाप माजे आई बाप माजे आई धाम बाप माजे आई ವಂದಿನ ಚರಣನೇ ಪ್ರೇಮೇಣಿಂಗಿನ ಆನಂದಿ ಪೂಜಿನ ಭಾವೇವಾಳಿ ನ ಮನೆ ನಮ

हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण जय श्री राम जय श्री राम राम सर जय जय राम बहुत बढ़िया गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग सर ओके और आपके पूरा पूरा आज पुरा आपका यूज़ करने वाला क्योंकि जो दिन का लास्ट होता है ना रात को नौ बजे साढ़े नौ बजे दस बजे साढ़े दस बजे पूना वाले तो बारह बजे साढ़े बारह ग्यारह बारह बजकर दो एक मिनट में दूसरा दिन चालू होता है सही टाइम पे बस और रात को सोते समय भगवान को बोलना है God, आज का दिन आपके आशीर्वाद से बहुत बढ़िया गया। और दूसरा क्या बोलना है ना आपके कृपा से नंबर वन आने वाला है, है। इसमें तीन काम हो गए पहले तो भगवान को आपने बोल दिया आज का दिन अच्छा आपके आशीर्वाद से गया दूसरा आपने गलती कबूल कर दी जो हो गए हाथों से तीसरा भगवान को बोला है आपने कल तो कल का दिन बढ़िया इन्हें माला उठियो माला भरू कर दो बढ़ते हैं अरे यार ये बोलना पड़ेगा बाबा चलो ओके थैंक यू अब यही सोच के साथ हम आज की शुरुआत करेंगे क्योंकि जंदे भगवान ऊपर से ही बोलता है तथास्तु तो एनर्जी ड्रिंक के साथ लगा धनुष्य याला आम्ही धनुष्य म्हणतो तशी ही प्लास्टिकची म्हणजे पीयूसी पाईपची एक अडीच ते तीन फुटाच्या आहे आहात त्याच्या सहाय्याने किंवा लाकडीचा बांबू छोटा तुम्ही वापरू शकता याच्या साहने आजचा वर्कआउट चालू आहे ते पगार शेवटपर्यंत असायचे म्हणजे या धनुष्याच्या आधारे वो तो बुलाती है मगर जाना नहीं इधर आना है एक्सरसाइज करने के लिए ये सुनो कैसा लग रहा है बहुत मजा आ रहा है मजा थी ना खूब मजे थी ओके रे हरी रामकृष्ण हरी बार कहीं फोक्त लक्ष्म

हे बेकासपणे देखा तुमच्याकडे जागा असन ना बागा पुढे चालत जाईल चालत तर बेनिफिट तुम्हाला इतसे करते मी त्यांना नाक नाही झालं ओके तो एक पुढे चालत जाईल चालत कसे मी एकाला आपको एक बार लगाओ सर एक बार पार्टी में एक काओ तुझसे रोती दिला है एक काओ खुश

नक्की वजन कमी होना पा ओके रे भारी कॉ आप जूमकॉल वर की व्याम कर जो रे भारी रे भारी ते अन्न व्यायाम करतात त्याचं सर्वांकडे लक्ष असतं ओके okay, दररोज येत चला चांगला व्यायाम होईल चांगला रिझल्ट लागेल तुमचा तो होना क्या ये बॉडी से बॉडी के लिए ऑनलाइन व्यायाम करना जरूरी है तर तस नाही तसं नाही तसं नाही सर

कदाचित अर्जुनाने सुद्धा धनुष्याचा असा व्यायाम केला नसेल किंवा असा उपयोग केला नसेल लक्षात ठेवा धनुष्याचा काय वापर करता येतो आपले बॉडीचं वेलनेस सेंटर यामध्ये आल्यानंतर ऑनलाईन हा हे पा अर्जुनानी अर्जुनाच्या धनुष्याचा असा वापर केला नसेल कदाचित अतिशय नाही मा करत मी परंतु व्यायाम करताना ऑनलाईन व्यायाम करताना धनुष्याच्या आधारे म्हणजे एक जी ती काठी आहे प्लास्टिकची वापरू शकता तुम्ही किंवा लाकडी वापरू शकता पण हलकी असावी दोन ते अडीच फुटाच्या अंतराची त्याच्या साहाय्याने वर्कआउट ऑनलाइन व्यायाम करता येतो लगाते लोगों को हार्ट अटैक आ रहा है दौड़ते वक्त जिंदगी में हार्ट अटैक से बचने के लिए दिल की सेहत का ख्याल रखना बेहद जरूरी है एक नई स्टडी में यह खुलासा हुआ है कि अगर आप चौदह सिंपल सवालों का जवाब देकर घर बैठे ये जान सकते हैं कि आपको हार्ट अटैक का कितना रिस्क है विश्वास नहीं हो रहा तो आप हमारी रिपोर्ट बहुत ध्यान से देखिए किलर बन रही है दिल से जुड़ी बीमारी सेहत की खातिर दिल का ख्याल रखना कितना है जरूरी घर बैठे हार्ट अटैक का कितना है रिस्क। सवालों का जवाब बताएगा आपका दिल कितना है? भारत में कोरोना काल के बाद हार्ट अटैक और कार्डिक अटैक के मामले बार बार सामने आने लगे है किसी की चलते फिरते जान जा रही है किसी के हंसते खेलते नाचते गाते हार्ट अटैक से मौत हो रही है तो कोई क्रिकेट के मैदान में खेलते खेलते दम तोड़ रहा है किसी की जिम में वर्कआउट करते तो किसी की स्विमिंग पूल में गोता लगाने के बाद जान चली जा रही है इंसान का दिल बेमान होकर अचानक बीच रास्ते में धोखा देने लगा है हार्ट अटैक और कार्डिक अरेस्ट ऐसी होने वाली सरेआम मौत की दिल दहलाने वाली तस्वीरें देखकर लोगों का डर से कलेजा कांपने लगा है हालात इतने गंभीर बन गए हैं कि अब तो हार्ट अटैक और कार्डिक अरेस्ट से मासूम बच्चों की भी जान जाने लगी है विश्वास नहीं हो रहा तो राजस्थान के दौसा जिले के चंद रोज पहले आई सीसीटीवी फुटेज में कैद कार्डिक अटैक से स्कूली बच्चे की मौत की लाइव तस्वीरें देख लीजिए दौसा के बांदी कु में ज्योतिबा फुले उच्च माध्यमिक विद्यालय देखिए कैसे एक स्कूली छात्र क्लास से बाहर आने के तुरंत बाद कॉरिडोर में अचानक चलते चलते वर्ष खा कर गिर जाता है जब तक लोग और उसके दोस्त कुछ समझ पाते दसवीं के छात्र यतेंद्र उपाध्याय के दिल का दौरा पड़ने से बेहोश हो जाता है जान बचाने के लिए को अस्पताल ले जाने पर सीपीआर देकर ने साथ वापस लाने की की, पूरी कोशिश लेकिन कामयाबी नहीं मिली सोलह साल के बच्चे को अस्पताल में लेके आए थे जब उसकी जाँच कर आजकल सोशल मीडिया पर हार्ट अटैक और कार्डिक अटैक से होने वाली मौत के बहुत सारे वीडियोस वायरल होते हैं हार्ट अटैक और कार्डिक अटैक के तेजी से बढ़ते मामलों के बीच पता लगाना बेहद जरूरी है कि आपका दिल कितना सेहतमंद है आपका हार्ट हेल्दी है या नहीं इसका पता आप घर बैठे आ, आसानी से लगा सकते हैं जर्नल ऑफ द अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन में पब्लिश एक स्वीटिश स्टडी के मुताबिक ज्यादातर हार्ट डिजीज साइलेंट किलर होते हैं जिसके चलते जब तक दिल का दौरा या स्ट्रोक नहीं पड़ता लोगों में इसके कोई लक्षण नहीं दिखते स्वीडिश रिपोर्ट के मुताबिक आप खुद से चौथा सवाल पूछकर ये खुद पता लगा सकते हैं कि क्या आने वाले दिनों में हार्ट अटैक का खतरा हो सकता है स्वीडिश रिपोर्ट ने हार्ट अटैक के जोखिम की, की पहचान के लिए एक क्विक और आसान घरेलू टेस्ट बनाया है जेंडर वजन कमर की चौड़ाई स्मोकिंग ड्रिंकिंग हैबिट हाई बीपी डायबिटीज से जुड़े 14 सवालों को घरेलू टेस्ट में शामिल किया गया है टेस्ट के जरिए स्वीडन के 50 से 64 साल के 25000 लोगों पर परीक्षण किया गया स्टडी से पता चला कि यह टेस्ट ब्लड टेस्ट और ब्लड प्रेशर मापने जितना ही सही और सटीक है स्वीडिश स्टडी के घरेलू टेस्ट में लोगों से जो 14 सवाल पूछे गए थे उसमें उनकी उम्र क्या है कितने पढ़े लिखे हैं आपका जन्म कहाँ हुआ है आप एक हफ्ते में कितनी कमाई करते हैं बीस साल की उम्र में आपका वजन कितना था आपकी लंबाई कितनी है आपकी कमर की चौड़ाई कितनी है क्या आप स्मोक करते हैं और करते हैं तो कब और कितनी उम्र से स्मोक करते हैं क्या कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने के लिए आप कोई दवाई खाते हैं क्या डायबिटीज कंट्रोल करने के लिए दवाई ले रहे हैं क्या आप ब्लड प्रेशर को काबू में रखने के लिए दवा खाते हैं आपको किस उम्र में ये पता चला कि आपको हाइपरटेंशन है क्या आपके परिवार में किसी को कम उम्र में हार्ट अटैक आया है और आपका लेवल कितना रहता है मैंने तो आपको पहले ही बोला था कि जो साइलेंट हार्ट अटैक है आड़ा आड़ा जिसका से पढ़ना। मग स्वीट मध्ये ना काय करायचं स्वीट मध्ये चांगल्या क्वालिटीचे काहीतरी घरी आणून ठेवायचं शेंगदाणा लाडू म्हणा गुळातले तिला काळी ओके त्याच्यानंतर थोडेसे मनुके या ड्रायफ्रूट मध्ये आपल्याला गरज आहे थोडे बदाम थोडेसे काजू आणि मॅडम यांच्या जेवणात थोडस टक्के आणि मला एक मात्र विचारायचा

पाकिस्तान कुठे चालला ना भाऊ चा, तुम्ही कुठं नाचत मी कुठं नाचो हे भंगारे त्याच्या नाचणी लागायचं हे तेवढ्या पुरतं तेवढं कारण तुम्हाला इथं पण फ्रेश राहणं गरजेचं आहे थँक्यू मामा थँक्यू येस बोला बोरडे का बोला गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग मी फक्त एका वाक्याची म्हणजे आजचा जो व्यायाम आहे त्याची एका वाक्यात रचना केल्याचा मला आनंद भेटला म्हणून मी अँड्रेस केला कदाचित कदाचित अतिशय होईल माझ्याकडून अर्जुनाने त्या धनुष्याचा वापर सुद्धा केला नसेल असा आज व्यायाम जो केलाय ना त्या धनुष्याचा जो व्यायाम व्यायाम मध्ये वापर केला खूप अमेजिंग होता आणि मी पण केला सर म्हणजे तो व्यायामच मला आवडला थँक्यू थँक्यू सर आज आपण जो थोडासा चेंज केला कारण हार्टच्या संदर्भात त्यावेळेस आपण भुगे सर कायम बऱ्याच ठिकाणी ऐकतो की सायलेंट किलर अटॅक जो वाढतो ना त्याच एक न कारण का हार्ट च पंपिंग प्रॉपर होत हे तर झालंच पण आपला जो आहार आहे तो योग्य नसल्यामुळे ह्या बऱ्याच गोष्टी घडतात आणि तिथून पुढे आपण प्रत्येक दिवशी थोडस वेगवेगळे वेगवेगळे एक्सरसाइज करण्याचा प्रयत्न करू थँक्यू काका थँक्यू बोला सर आणि आपला पाहुणे पण होते सर पाहुणे पण होते फोन करून विचारा आणि त्यांना पुढे सांगा ना मला पाहुण्याला कॅमेरा बंद न्यूट्रिशन नसलं घेतलं फक्त कॅमेरा वजन वाढवणं नॉर्मल आहे रोज वडापाव पिझ्झा बर्गर चीज खाणं नॉर्मल आहे कशा कशापर्यंत येऊ सर खाणं नॉर्मल आहे सकाळी संध्याकाळी चहा बिस्किट नॉर्मल आहे रोज तिखट तिरकट भाजी नॉर्मल आहे कुठेही व्यायाम नाही नॉर्मल आहे चालणं नाही हालचाल नाही हे सुद्धा नॉर्मल आहे थोडं पोट वाढलंय छानच की अरे जिसे नाही पेट ओ नाही शेट शरीरची बटणं लागत नाही जाताना दम लागतोय लिफ्ट आहे की मग पण हेच वाढलेलं वजन एक दिवस ब्लड प्रेशर थायरॉइड डिसीओडी कोलेस्ट्रॉल असे आजार नॉर्मल करून टाकतील मग आपण म्हणू माझ न खराब आहे बघून रडू येईल जुने कपडे कपाटत राहतील आणि एक दिवस आठवेल मी कधी कडे फिट होतो आज सेल्फी मध्ये फिल्टर शोधावं लागते कारण स्वतःचा रूप ओळखू येत नाही पण अजूनही वेळ गेलेला नाही मित्रांनो नालायकमाला सोडून द्या रिझल्ट हवाय तर थोडं सॅक्रीफाईस करावं लागेल डायट सोपं नाही पण हॉस्पिटल जेवण तेवण मात्र वाईट आहे शरीराला थोडा वेळ द्या रिसेट होण्यासाठी पण रिग्रेट येण्याआधी सुरुवात करा कारण वाढलेलं वजन माणसाला मारत नाही पण कमी न केल्यामुळं ते नक्कीच मारू शकत आजार झाल्यावर आयुष्यभर वर कमावली संपत्ती त्या आजारावर खर्च व्हायला वेळ लागणार नाही हा मेसेज अशा प्रत्येक व्यक्तीसाठी शेअर करा ज्याला वाटते की सगळं नॉर्मल आहे पण खर तर सगळं हवं ओके